So this is the next chapter and the next unit also, and the name of unit is natural phenomena. So in this unit natural phenomena, there are three chapters: reflection of light, refraction of light, and human eye and its colorful world. Right? So reflection of light is in your syllabus, refraction of light is also in your syllabus, human eye and its colorful world is in your syllabus, but some portion is deleted, some portion is removed. So basically human eye is removed, and the topic like dispersion of light, spectrum, prism, and this type of the phenomena associated with the dispersion, the scattering of light is in your syllabus. So in the construction, in human eye portion is I think this is deleted, and when human eye is removed, then the disease associated with the human eye, that is myopia, hypermetropia, means nearsightedness, long-sightedness, and the core numericals based on myopia and hypermetropia is also removed. I confirm this thing in next video, right? So this is the first chapter of unit natural phenomena, reflection of light, प्रकाश का परावर्तन, हिंदी में बोलते हैं प्रकाश का परावर्तन. So these are the topics which are discussed in this video. Natural sources of light. Natural source of light, artificial source of light. There are two types of source. Okay, before coming source of light, first of all we should know what is light, what is the nature of light. The nature of light is dual. The duality of the nature of light is dual. The duality of light in nature is explained in upcoming classes, right? Because light is an electromagnetic wave. Okay, light is considered as a wave, and it is also acts like a particle. Okay, क्वांटम थ्योरी में, क्वांटम मैकेनिक्स में, क्वांटम फिजिक्स कहेंगे, क्वांटम फिजिक्स में पढ़ेंगे वहाँ पे. तो कुछ लाइट भी कुछ ऐसे फिनोमेना, सम फिनोमेनास आर नॉट एक्सप्लेन्ड बाय द नेचर ऑफ लाइट एज अ वेव. लाइट एक वेव की तरह से है, ऐसा नहीं हो पा रहा था, तो पार्टिकल की तरह से. पहले हम पार्टिकल ही समझते थे लाइट को, ठीक है. कुछ फिनोमेना है जो पार्टिकल से, लाइट एज अ पार्टिकल है, उससे उसको एक्सप्लेन किया गया. कुछ जो है आपके वेव से किया गया. तो आगे वाले चैप्टर आगे आप देखेंगे वो सब कैसे होता है, ठीक है. डिफ्रैक्शन रिफ्रैक्शन क्या है वो सब वेव नेचर देखेंगे आगे. हाँ, व्हाट इज लाइट? Light means optical energy. Light is a form of energy. Light is a form of energy which enables us to see object around us. So light is a form of energy. Light is an optical energy which enables us to see an object around us. Yeah. Light is a form of energy. By the presence of it, we can see object around us. We can see object around us due to its presence. ऐसा बोल सकते हैं, अपनी लैंग्वेज में आप बोल सकते हैं, जितनी बार बनाना चाहे वैसे बना लीजिए. सो ये होता है लाइट. लाइट को बोलते हैं हिंदी में प्रकाश. प्रकाश किसी का नाम हो तो ऑफेंड फिर मत करना, ठीक है. तो प्रकाश, यहाँ लाइट की बात हो रही है. सनलाइट मतलब क्या हो जाएगा? सूर्य प्रकाश. सूर्य प्रकाश भी किसी का नाम होता है. चलिए ठीक है. मूनलाइट मतलब चंद्र प्रकाश, ये भी नाम होता है. चलिए देखते हैं, अभी नाम पे डिस्कस नहीं करेंगे. सोर्सेज ऑफ लाइट. सो देयर आर टू सोर्सेज ऑफ लाइट: नेचुरल सोर्स ऑफ लाइट, आर्टिफिशियल सोर्स ऑफ लाइट. For example, sun is a natural source of light.
and burning candle is a source of artificial source or man-made source of light. So natural source of light or artificial source of light all are categorized in luminous object. luminous object इसे बोलते हैं हिंदी में दीप्त वस्तुएं. दीप यानी जो दिखाई दे रही है, इसमें प्रकाशवान है, जो दीपित वस्तुएं. luminous object means those object which emit light, which emit means emit means होता है निकालना, which give light of its own are called luminous object. Because they give light, then we can see that object, right? Because we are only able to see in the presence of light. If there is no light energy, we cannot see any object, right? So luminous object are those objects which emit light, right? So luminous object can be categorized as natural source of light and artificial source of light, right? Sun can be visible, sun can be seen by our eyes because sun emits lights. A burning candle can be seen because it emits light. Bulb can be seen. So these are the luminous objects. Non-luminous objects, sorry, these are luminous objects. And what is the non-luminous object? Simply, this is the opposite of this word. This is opposite of this word. So non-luminous means क्या हो गया? Those objects which do not emit light, which do not give light, are called non-luminous object. तो ऐसे ऑब्जेक्ट जो जिनमें खुद का प्रकाश नहीं होता है, जो प्रकाश नहीं निकालते हैं, जो लाइट नहीं निकालते, उन्हें हम बोलते हैं नॉन-लुमिनस ऑब्जेक्ट. दीप्त वस्तुएं, फॉर एग्जाम्पल मेज, कुर्सी, पंखा, उनका सब क्या है? अब पंखे में लाइट लग गई तो ना पहले पंखा और लगा, आजकल आने लगा. तो बस सिंपल सी बात ये है, जहाँ जो लाइट एमिट नहीं करते हैं वो क्या होंगे? नॉन-लुमिनस ऑब्जेक्ट होंगे. लाइट एमिट नहीं करते, लाइट नहीं निकलती, तो क्या हम देख सकते हैं उन्हें? जब लाइट नहीं निकले तो देखेंगे कैसे हम? क्योंकि हमें पता है we are only able to see in the presence of light. We are only able to see because of light, because they do not emit light. So how can we see non-luminous object? If there is a presence of light, the presence of light can be by the reflection of light, right? So non-luminous object can be seen. Like for example, moon is non-luminous object because it has not its own light, but it can be visible from Earth because of the reflection of light of sunlight. Sunlight का reflection से sunlight उस पर पड़ती है, रिफ्लेक्ट होकर आती है, तो हमारी आँख पे लाइट एनर्जी आएगी, उसकी इमेज बनेगी. इमेज कैसे बनती है अभी आगे पढ़ेंगे इसमें. तो नॉन-लुमिनस ऑब्जेक्ट होगी, ये नॉन-लुमिनस ऑब्जेक्ट है. नॉन-लुमिनस ऑब्जेक्ट कैन बी विजिबल, हाँ विजिबल हो सकते हैं, ठीक है. तो ये सब हो गया. नेक्स्ट आता है हमारा क्या? प्रोपोगेशन. ये कवर हो गया. प्रोपोगेशन ऑफ लाइट. प्रोपोगेशन ऑफ लाइट होता है, प्रोपोगेट में होता है आगे बढ़ना, मूव फॉरवर्ड. तो लाइट कैसे आगे बढ़ती है? जिगजैग मोशन में कैसे बढ़ती है? जिगजैग मोशन में बढ़ती है. तो सबसे बड़ी खास बात ये है लाइट की, अगर लाइट कैरेक्टरिस्टिक्स लिखनी है तो ये पक्का लिखना है, लाइट ट्रेवल्स इन अ स्ट्रेट लाइन इन अ मीडियम, इन एनी मीडियम कह सकते हैं, इन एनी मीडियम और वैक्यूम. लाइट ऑलवेज ट्रेवल इन अ स्ट्रेट लाइन. तो प्रोपोगेशन ऑफ लाइट क्या होता है? लाइट ट्रेवल्स इन अ स्ट्रेट लाइन इन अ मीडियम और वैक्यूम. इट चेंजेस इट्स पाथ ओनली व्हेन देयर इज अ ऑब्जेक्ट इन द पाथ ऑफ लाइट. अगर लाइट के पाथ में कोई ऑब्जेक्ट आ जाता है तभी उस लाइट का रास्ता चेंज होता है. जाएगा स्ट्रेट ही, ऐसे से उछल कूद के नहीं जाएगा, स्ट्रेट ही जाएगा. लेकिन क्या हो जाएगा उसका रास्ता? अगर ऐसे जा रही लाइट टकराई, अगर ऐसे जा रही है स्ट्रेट लाइन में भी तो है, ये भी स्ट्रेट लाइन है, तिरछी लाइन स्ट्रेट लाइन है, ऐसे टकराई ऐसे निकल गई. अब रास्ता इसका ये था, अब रास्ता इसका ये हो गया. और कोई ऑब्जेक्ट आ जाए तब उसका रास्ता चेंज सकता है, और मीडियम चेंज हो जाए तब भी हो जाता है. जब मीडियम चेंज होता है तो लाइट ऐसे जाती रहती है, बेंड हो सकती है, अपने आप बेंड हो जाएगी, जाएगी स्ट्रेट लेकिन बेंड हो जाती है. व्हेन देयर इज अ चेंज इन मीडियम, जब मीडियम में चेंज होता है तब रास्ता बदल देती है, वेलोसिटी भी इसकी घट बढ़ जाती है. इसी को रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट कहते हैं. सो जो लाइट का जो सबसे ज़्यादा स्पीड होता है वो कितना होता है?
लाइट एक ऐसा ऑब्जेक्ट है, लाइट की स्पीड क्या होती है यूनिवर्स में, लाइट की स्पीड ज़्यादा कुछ नहीं चल सकता, तो इसे बोलते हैं अल्टीमेट स्पीड। अल्टीमेट स्पीड मतलब अंतिम स्पीड है भैया, ये इससे ज़्यादा तेज कोई चीज़ नहीं चलेगा। तो लाइट की जो स्पीड होती है वो सबसे ज़्यादा किस मीडियम में होती है, वैक्यूम में, यानी जहाँ देयर इज नो एयर, वैक्यूम में देयर इज द स्पेस वेयर इज नो एयर, तो वैक्यूम में सबसे ज़्यादा होती है 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड और 3 लाख किलोमीटर पर आवर, नहीं पर सेकेंड, 3 लाख किलोमीटर पर सेकेंड, किलोमीटर बोले, अगर मीटर पर सेकेंड बोलेंगे 3 × 10⁸ करेंगे, ठीक है, ये बात हो गई। तो प्रोपगेशन ऑफ लाइट, ट्रांसपेरेंट मीडियम क्या है, अब हाँ, अब मीडियम लाइट किसी में गुजर सकती है, किसी ऑब्जेक्ट के आर पार चली जाती है, किसी ऑब्जेक्ट से नहीं आर पार जा पाती है, किसी में थोड़ा आर पार जाती है। तो ऑब्जेक्ट्स की हम सॉर्टिंग करते हैं, ग्रुपिंग करते हैं, कभी ये बोलते हैं ये हार्ड मटेरियल है, ये सॉफ्ट मटेरियल है, टच करके देख लो। तो जब सॉर्टिंग ऑफ मटेरियल होता है, मटेरियल्स को ग्रुप करते हैं, तो इसके बेसिस पे भी हम मटेरियल्स ग्रुप करते हैं। तो कुछ मटेरियल्स होते हैं भैया ये ट्रांसपेरेंट है, ये नॉन ट्रांसपेरेंट है, ये उसी को बोलते हैं ओपेक है, और ये ट्रांसलूसेंट है। तो देखते हुए कपड़ा वपड़ा खरीदते होंगे, कहते हैं ये ट्रांसपेरेंट वाला चाहिए, ये चाहिए, तो देख लो ट्रांसपेरेंट मीडियम क्या होता है, दोज मीडियम्स इन विच लाइट कैन गो थ्रू देम, ऐसे मीडियम जिससे लाइट होकर जा सके, या दोज, अगर मीडियम की बात कर रहे हैं वाटर, अब ये मटेरियल देख देंगे तो ट्रांसपेरेंट मटेरियल की बात हो जाएगी। अगर ट्रांसपेरेंट मटेरियल की बात करनी है तो हम कहेंगे दोज मटेरियल विच अलाउ लाइट टू गो थ्रू इट आर कॉल्ड ट्रांसपेरेंट मटेरियल। इस तरह मीडियम हो गया तो मीडियम की बात होगी। मीडियम आपका सिंगुलर है, मीडिया आपका प्लूरल है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। तो इसे ट्रांसपेरेंट मीडियम हो गया। एग्जांपल ट्रांसपेरेंट ग्लास, वाटर, वाटर में कौन सा वाटर, क्लियर वाटर की बात हो रही है। ओपेक, ओपेक मीडियम क्या हो जाएगा, दोज मटेरियल्स और दोज मीडियम इन विच लाइट डज नॉट पास थ्रू इट एट ऑल, बिल्कुल भी पास नहीं होती। एट ऑल कुछ होता है एब्सोल्युटली, बिल्कुल। तो जैसे ईंट पत्थर दीवार हुआ है। ट्रांसमिशन क्या होता है, इन दिस टाइप ऑफ मीडियम लाइट कैन ट्रैवल स्लाइटली, मतलब जाएगी लाइट आर पार निकल जाएगी, लाइट कैन ट्रैवल थ्रू इट बट द इंटेंसिटी ऑफ लाइट इज रिड्यूस्ड रैपिडली, जिस इंटेंसिटी जो होती है लाइट की वो एकदम कम हो जाती है। और ट्रांसपेरेंट में एकदम चमकदार लाइट जिस इंटेंसिटी से है उस इंटेंसिटी से निकल जाएगी। लेकिन ट्रांसमिशन में क्या होगा, एकदम हाई इंटेंसिटी की लाइट है लेकिन निकलते निकलते वो दूसरे एंड पे एकदम लो इंटेंसिटी की लाइट निकलेगी। तो जब ट्रांसमिशन मीडियम से निकल के जाती है लाइट तो उसकी इंटेंसिटी कम हो जाती है। जैसे ऑयल है, ऑयल के आर पार जाएगी लाइट तो उसका इंटेंसिटी लो हो जाता है। कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइट, तो फटाफट कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लाइट क्या होती है, सबसे पहला लिख देना हमें चार, जब कैरेक्टरिस्टिक्स आए कम से कम 4 या 5 लिख देना है, अच्छा नंबर मिल जाएगा। लाइट ऑलवेज ट्रैवल इन अ स्ट्रेट लाइन, पहला प्रॉपर्टी हो गई। लाइट इज एन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ऐसे बोल दीजिए। सो इट डज नॉट रिक्वायर एनी मीडियम, इट डज नॉट रिक्वायर एनी मीडियम टू ट्रैवल, ये चक्का दीजिए। इसी में से एक और निकाल सकते हैं आप, लाइट कैन ट्रैवल थ्रू वैक्यूम ऑल्सो, वही चीज है, अभी बोला गया है कि लाइट डज नॉट रिक्वायर एनी मीडियम टू ट्रैवल। अब उसी से ही निकाल के इसे बना दिए, जब नहीं आता तब ऐसे कर देना चाहिए, ठीक है। और क्या कह सकते हैं, लाइट की स्पीड बता दीजिए, किसमें जिसमें पता उसमें बता दीजिए, लेकिन क्या है वैक्यूम में बताइएगा, नहीं तो कांच बताने लगे। कांच में ऐसे होती है 2 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड, ठीक है। अलग अलग कांच में अलग अलग भी होती है, सिंपल कांच की बात हो रही है, ठीक। वाटर में भी बता सकते हैं लेकिन ये सब नहीं बताना है, नहीं नंबर काट लिया जाएगा। लाइट वैक्यूम बता दीजिए जो कि सबसे हाईएस्ट स्पीड है। तो लाइट, द स्पीड ऑफ लाइट इन वैक्यूम इज 3 × 10⁸ मीटर पर सेकेंड, राइट। वैक्यूम में, एयर में, गैस में, वैक्यूम से ज़्यादा होती है, एयर गैस में थोड़ा सा कम होता है, 2.9 ऐसे करके होता है। तो इतने बड़े में से छोटा सा निकल जाएगा तो उसे हम क्या इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया कैरेक्टरिस्टिक्स में। और क्या बता सकते हैं, और बता दीजिए, हाँ, लाइट अंडरगोज रिफ्रैक्शन, लाइट का रिफ्रैक्शन होता है व्हेन इट गोज फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर मीडियम, हो गया खत्म। और रिफ्लेक्शन होता है लाइट का, जो पढ़ रहे हैं
तो लाइट अंडरगोज रिफ्लेक्शन व्हेन इट फॉल्स और व्हेन इट इंसिडेंट ऑन अ पॉलिश्ड सरफेस और एन ओपेक ऑब्जेक्ट, ये भी हो गया। लाइट अंडरगोज रिफ्रैक्शन, लाइट अंडरगोज स्कैटरिंग ना बोलिए, जाने दीजिए, डिस्पर्सन भी ना बोलिए, जो नहीं पढ़े उसे ना बोलिए। और क्या बोल सकते हैं, और लाइट से शैडो भी बनती है, उसके बारे में बता नहीं सकता है। और क्या बोल दीजिए, बस इतना बहुत है, ठीक है, इतना बहुत है। और भी एक तो बोल सकते हैं, जैसे आपको वेव नेचर के बारे में बता सकते हैं, जैसे बोल दीजिए द स्पीड ऑफ लाइट, द वेलोसिटी ऑफ लाइट चेंजेस व्हेन इट ट्रैवल फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर मीडियम, हो गया। द वेवलेंथ ऑफ लाइट चेंजेस व्हेन इट गोज फ्रॉम वन मीडियम टू अनदर मीडियम, हो गया। द फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट, यहाँ ध्यान दीजिएगा, द फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट रिमेन सेम इन एनी मीडियम। तो फ्रीक्वेंसी, अगर एक फ्रीक्वेंसी की लाइट निकल के जा रही है तो चाहे जो मीडियम आए, चाहे पानी, हवा, गैस कुछ भी आ जाए, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती है, चेंज होता है तुम्हारा वेवलेंथ, और वेवलेंथ चेंज होता है तो हो जाती है चेंज वेलोसिटी, v इक्वल्स टू लैम्डा, ठीक है। अब आ जाते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। क्या हो गया, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, ये क्या हो गया, प्रकाश का परावर्तन, रिफ्लेक्ट कर जाती है लाइट। तो इस कैसा फिनोमेना होता है, इसको देख लेते हैं। व्हेन लाइट इंसिडेंट ऑन एन ओपेक ऑब्जेक्ट, ओपेक के बारे में बता सकते हैं, अपारदर्शी, जिसमें से आर पार ना जा सके। व्हेन लाइट इंसिडेंट ऑन एन ओपेक ऑब्जेक्ट और अ हाईली पॉलिश्ड सरफेस, और पॉलिश्ड सरफेस भी कह सकते हैं, हाईली पॉलिश्ड होगा सरफेस तो बढ़िया से रिफ्लेक्शन होगा, बस यही कहने की बात है। रिफ्लेक्शन तो ओपेक पे भी हो जाएगा, लेकिन इरेगुलर हो सकता है, स्मूथ सरफेस ना हुआ तो सिंपल से आप कह सकते हैं। जब मिरर की बात कहेंगे तब वहाँ पे हाईली पॉलिश्ड सरफेस का वर्ड यूज करना होता है, ठीक है। अभी क्या रिफ्लेक्शन बताना हमें, तो चाहे रेगुलर हो चाहे इरेगुलर हो, हमें तो जनरल तरीके से बताना है। तो व्हेन अ लाइट इंसिडेंट ऑन एन ओपेक ऑब्जेक्ट और हाईली और अ पॉलिश्ड सरफेस, then it return back into the same medium. When it falls on it, then it return back into the same medium. This phenomena of returning of the ray of light into the same medium is known as reflection of light. ठीक है, तो ऐसे लिख सकते हैं, अपने मन से आप बनाते जाइए, जैसे 1000 डेफिनेशन बन जाती है ना। तो अपनी आप बात को किस तरीके से आप एक्सप्रेस कर सकते हैं, कनेक्टिविटी ऑफ वर्ड होनी चाहिए, टूटा टूटा सा ना लगे, ठीक है। तो ये चीज हो गया, इसे बोलते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। फिर आप आगे पढ़ेंगे रेगुलर रिफ्लेक्शन। दो तरह का रिफ्लेक्शन होता है, रेगुलर रिफ्लेक्शन, दूसरा होता है इररेगुलर रिफ्लेक्शन, ठीक है। रेगुलर रिफ्लेक्शन, रेगुलर रिफ्लेक्शन क्या होगा, जब हाईली पॉलिश्ड सरफेस होगा। रेगुलर रिफ्लेक्शन में जो सरफेस हाईली पॉलिश्ड होता है तो उसमें इंसिडेंट रेज होती है, आने वाली रेज को, द कमिंग रेज आर नोन एज इंसिडेंट रे, एंड द रिटर्निंग आफ्टर स्ट्राइकिंग ऑन द सरफेस द रिटर्निंग रे इज नोन एज रिफ्लेक्टिंग रेज, ठीक है। सो दीज आर द रिफ्लेक्टिंग रेज। There is a beam of light. Beam of light means प्रकाश पुंज। प्रकाश पुंज मतलब होता है a ray of light. A ray of light तो ये हो गया सिंगल रे। अब खूब ढेर सारे बंडल्ड रे ऑफ लाइट जब बीम गिराएंगे तो मल्टीपल पैरेलल रेज ऑफ लाइट, पैरेलल रेज ऑफ लाइट, पैरेलल रेज ऑफ लाइट बोल दीजिए या तो बीम ऑफ लाइट। तो बीम ऑफ लाइट हमेशा पैरेलल ही होती है। When a parallel rays of light are incident on a highly smooth surface, then it return back, and the reflecting rays are also parallel to each other. ये भी पैरेलल था, रिफ्लेक्शन के बाद भी पैरेलल है, मतलब रेगुलर रिफ्लेक्शन हुआ है। अगर रेगुलर, अगर ऊबड़ खाबड़ सा रहेगा वहां पे करेंगे, हमने गिराया क्या, हमने पैरेलल रेज ऑफ लाइट गिराया, लेकिन रिफ्लेक्शन के बाद जो रिफ्लेक्टिंग रेज हैं वो एक दूसरे के पैरेलल नहीं है, तो इररेगुलर रिफ्लेक्शन हो गया। इसको रेगुलर को हम स्पेकुलर रिफ्लेक्शन भी कहते हैं, इररेगुलर को नॉन स्पेकुलर रिफ्लेक्शन कहते हैं।
इरेगुलर का एक और नाम है डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन, क्योंकि ये डिफ्यूज कर जाता है, इधर उधर चला जाता है, डिफ्यूज कर जाता है। इरेगुलर रिफ्लेक्शन, नॉन स्पेकुलर रिफ्लेक्शन, डिफ्यूज रिफ्लेक्शन, इतना नाम होता है। ठीक है, कहीं आ जाए डिफ्यूज रिफ्लेक्शन क्या होता है, हम तो पढ़े नहीं, तो पढ़ लीजिए यहाँ पे। ठीक है, तो अगले वीडियो में इसके बारे में और जानेंगे, मिरर के बारे में जानेंगे और लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन के बारे में जानेंगे, मिरर के बारे में जानेंगे। ओके, थैंक यू सो मच।